हेलो। हेलो। हाँ हाँ हाँ, हेलो। नमस्कार सर, रिलायंस जियो से बात कर रही सर, सुभाष कुमार जी से बात हो रही है सर। हाँ हाँ मैडम, सुभाष बोलथन। जी, नंबर है 99 36 20 70 75 सर। आपकी जियो नंबर पे आउटगोइंग कॉल की सेवाएं समाप्त हो गई है सर। इस 70 नंबर पे आप 75 रिचार्ज सात कब तक दहाई पाँच करवाएंगे का है। सर? हाँ, 7 दहाई 5 का है। हाँ, 70 75 है मैडम जी, हमारा अकाब। हाँ। सर 99 36 20 70 75 आपके इस नंबर पे रिचार्ज नहीं अब हुआ, रिचार्ज मैडम कब जी, तक हिंदी कर? हिंदी हिंदी में बताओ मैडम जी, थोड़ा पढ़े लिखे हम कम हन। हे भैया बार ना उधरिए। तिरानवे 8 छत्तीस लागत बीस में। सत्तर पचहत्तर पे रिचार्ज ना भावाटे कब तक रिचार्ज करवाई है सर जी? अरे चाची, हम मेन बात जैसे गवा रहे हैं, काम करे ना, जैसे हमार पैसा मिले हम तैसे करोगे भाई। हमार गैस बुक करे बिना आज मेहरारू भुनभुनात रही, गैस ले आओ गैस ले आओ। बुक करे बिना आवत ही नहीं ना। खाना कहते ठंडी होती है, चूल्हा पे खाना बनाओ है। अरे नाही करतीन चाची, का बताइए मेरे से परसों